सो ये भाई का कमेंट आ रहा है कि भाई रियर नंबर प्लेट आवाज़ करती है क्या, बहुत परेशान हूँ यार। देखो मेरी तो ऐसा कोई आवाज़ नहीं करती, यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ मैं मार रहा हूँ पूरी ज़ोर से, ऐसा तो कोई आवाज़ नहीं आ रही है, देख सकते हो। ठीक है, एक बार बाइक को स्टार्ट करके भी मैं दिखा देता हूँ। देखो ऐसा तो कोई आवाज़ नहीं आ रही, लेकिन देखो मैं एक सजेशन आपको देता हूँ, अगर आपकी नंबर प्लेट आवाज़ कर रही है ना, तो यहाँ पे रिबेट में देख सकते हो कुछ कागज़ सा लगा हुआ है, ऐसे आप डबल टेप मार सकते हो इसके अंदर, बट ये रिबेट है तो निकलेंगे नहीं, तो यहाँ पे कहीं पे आप डबल टेप मार लो, काफ़ी हद तक आप लोगों की जो आवाज़ की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। हालांकि मेरी बाइक में वो प्रॉब्लम नहीं है।